देखो आज मैं जा रहा हूँ कालू मैकेनिक के पास, क्योंकि मैंने उसे दी थी सुपर कार रिपेयर करने के लिए, लेकिन वो कहीं दिख तो नहीं रहा है। अरे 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 अरे, ये मेरे कालू मैकेनिक की हालत किसने की? अरे लक्ष्य भैया, अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर एक बहुत खतरनाक गुंडा आया था। उसने मेरी पिटाई करके आपकी सुपर कार चुरा कर ले गया। क्या बात कर रहे हो? उसने मेरी सुपर कार चुरा लिया? लेकिन शायद से उस चोर को नहीं पता होगा कि मैंने अपनी कार के अंदर ट्रैकर लगा कर रखा है। अभी मैं उसको ट्रैक करके उसका पता लगाता हूँ, फिर उसे फोड़ता हूँ। लेकिन मेरे भाई, अगर तुम्हें नहीं पता तो मैं बता दूं, मैं 1 मिलियन के बहुत ही ज्यादा करीब हूँ। तो इस शॉट को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब याद से कर दीजिएगा। शायद आपके सब्सक्राइब करते ही मेरे 1 मिलियन हो जाए। लोकेशन तो यहीं का बता रहा है। अरे भाई वो रहा। और आज मैं इसे छोड़ने वाला नहीं हूँ। साले ने मेरी कार जो चुराई है। अबे साले, तेरी औकात कैसी हुई मेरी गाड़ी चुराने की? अरे तू मुझे जानता नहीं, थोड़ा तमीज से